कफ सिरप का काला कारोबार फेल, 3 आरोपी गिरफ्तार। नमस्कार। मऊगंज पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए उत्तर प्रदेश से मध्य प्रदेश लाई जा रही 5,700 शीशी ऑनरेक्स कफ सिरप जब्त कर 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार 12 अक्टूबर को मुखबिर से सूचना मिली कि आरोपी स्कॉर्पियो कार से अवैध कफ सिरप ले जा रहे हैं। पुलिस ने घेराबंदी कर पीछा किया। आरोपियों ने अंधेरे का फायदा उठाया, पर तलाशी में 38 खाकी कार्टून में भरी 4,500 शीशी बरामद हुई। गिरफ्तार आरोपियों में हैं अनुराग पटेल उर्फ व्याहर, संग्राम सिंह पटेल उर्फ दादा भाई और अनिल पटेल उर्फ राजा। पूछताछ में उन्होंने अपने अपराध स्वीकृत किए। पुलिस और साइबर सेल की मदद से इन्हें न्यायालय में पेश कर जेल भेजा गया। बरामद सामग्री की कीमत लगभग 21.57 लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस ने चेतावनी दी, अब किसी भी अवैध कफ सिरप की तस्करी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। एमपी संवाद समाचार के लिए विशेष संवाददाता मऊगंज। समाचार यही समाप्त होते हैं। धन्यवाद।